महिंद्रा XUV 500 ये रहा है कंपनी का फ्लैगशिप मॉडल सालों से। तो अगर बात करें XUV 500 की तो ये लॉन्च हुई थी 2011 में, जिसका मतलब इसे हो चुके हैं ऑलमोस्ट 7 से 8 साल इंडियन मार्केट में। तो इसी वजह से महिंद्रा अब काम कर रही है XUV 500 के न्यू जनरेशन मॉडल पे। नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आप सभी का ऑटोविज पे और आज हम बात करेंगे इसी XUV 500 के न्यू जनरेशन मॉडल पे। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही नोटिफिकेशंस भी अनेबल कर लें टू गेट नोटिफाइड एवरी टाइम आई पोस्ट अ न्यू वीडियो। तो दोस्तों चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम जानते हैं नई XUV 500 के बारे में। तो दोस्तों महिंद्रा काम कर रहे हैं एक ऑल न्यू जनरेशन XUV 500 पे, जो कि बनाई जाएगी एक ब्रांड न्यू प्लेटफॉर्म पर। और इसी के साथ आप लोगों को बता दूं कि ये नई XUV 500 न सिर्फ डेवलप हो रही है इंडिया में, बल्कि ये महिंद्रा के नॉर्थ अमेरिकन और साउथ कोरियन फैसिलिटी में डेवलप की जा रही है। तो महिंद्रा कुल मिला के एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट लाने की कोशिश कर रहा है इंडियन मार्केट में। अब अगर नए XUV 500 के डिज़ाइन की बात करें तो इसे डिज़ाइन कर रहे हैं महिंद्रा के इंडियन और इटालियन टीम्स मिलकर। तो हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि इस बार गाड़ी का डिज़ाइन काफ़ी कूल और स्पोर्टी रहने वाला है और साथ ही ये इंस्पायर्ड होगा बाय चीता लुक्स, जैसा कि था XUV 500 के पहले जनरेशन मॉडल में। अब अगर नई आने वाली XUV 500 के प्लेटफॉर्म की बात करें तो ये बनाई जाएगी एक ऑल न्यू प्लेटफॉर्म पे, जो कि होगा एक मोनोकॉट प्लेटफॉर्म। तो दोस्तों आपको बता दूं कि जो 2011 में XUV 500 आई थी वो इसी मोनोकॉट प्लेटफॉर्म पर बेस्ड थी और वो थी महिंद्रा की पहली ऐसी गाड़ी जो इस मोनोकॉट प्लेटफॉर्म पर बेस्ड थी। तो दोस्तों अब अगर आगे बात करें XUV 500 के न्यू जनरेशन मॉडल के बारे में तो ये बनाई जाएगी महिंद्रा के चाकन प्लांट में और इसी के साथ इस गाड़ी का लॉन्च एक्सपेक्टेड है बाय मिड 2020। इसी के साथ आपको बता दें जो फर्स्ट जनरेशन XUV 500 थी वो भी महिंद्रा के चाकन प्लांट में ही बनाई जाती थी, जिसे डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा बाय मिड 2020, जिससे कि प्लांट अपनी पूरी कैपेसिटी से काम कर सके न्यू जनरेशन XUV 500 के ऊपर। अब अगर इसके प्राइस के बारे में कुछ समझने की कोशिश करें तो जो XUV 500 का करंट मॉडल है उसकी प्राइस है फ्रॉम ऑलमोस्ट 12 to 21 lakhs। तो अगर इस हिसाब से देखें तो जो नई XUV आने वाली है उसका प्राइस हो सकता है 15 लाख से लेकर 22 लाख तक। अब अगर इस प्राइसिंग की बात करें तो जाहिर सी बात है ये फिक्स्ड प्राइस नहीं है, इसमें चेंजेस आ सकते हैं ड्यू टू सर्टेन पॉइंट्स, जो कि हैं न्यू टेक्नोलॉजिकल चेंजेस, न्यू क्रैश टेस्ट नॉर्म्स और इसी के साथ न्यू BS6 इंजन नॉर्म्स। तो इन सब वजहों से गाड़ी की कीमत पे असर पड़ने के पूरे चांसेस हैं। तो चलिए अब हम सबसे पहले समझते हैं कि अगर इस नई XUV 500 में नए इंजन्स आ रहे हैं तो वो कौन से होने वाले हैं। तो इसमें पहला तो आ सकता है महिंद्रा का ही न्यू पेट्रोल इंजन, जो कि होगा 2.0 लीटर्स का और जिसे आप लोग सैंगयोंग रेक्सटन में देख चुके हैं इन द ग्लोबल वेरिएंट। वहीं अगर इसके डीजल वेरिएंट की बात करें तो उसमें आ सकता है 2.0 लीटर्स या फिर 2.2 लीटर्स का डीजल इंजन। और इसी के साथ जो इसका पेट्रोल वेरिएंट आएगा वो आएगा सिर्फ ऑटोमेटिक के साथ। और वहीं अगर इसके डीजल वेरिएंट की बात करें तो वो आएगा 6 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों ही ट्रांसमिशन के साथ। और साथ ही इसके डीजल वेरिएंट में ये भी संभावना है कि महिंद्रा इसके डीजल वेरिएंट को सिर्फ 7 स्पीड ट्रांसमिशन के साथ लॉन्च करे। और इसी के साथ महिंद्रा इसके इलेक्ट्रिक वेरिएंट पे भी काम कर रहा है, जो न्यू जनरेशन 500 के लॉन्च होने के कुछ समय बाद लॉन्च की जाएगी। अब वहीं अगर इसके फीचर्स के बारे में बात करें तो अभी तक कंपनी ने कुछ भी रिवील नहीं किया है और इसके फीचर्स के बारे में अभी कुछ कहना सही भी नहीं होगा। पर अगर प्रेजेंट जनरेशन XUV 500 के फीचर्स के बारे में बात करें तो इसमें आपको देखने को मिल जाता है प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स, डे टाइम रनिंग LEDs, साथ ही आपको सनरूफ देखने को मिल जाता है और उसी के साथ लेदर अपहोल्स्ट्री भी देखने को मिलती है। टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम जो कि सपोर्ट करता है एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो को, 6 एयर बैग्स और साथ ही कई सारे अन्य फीचर्स। तो अगर इस हिसाब से देखें तो महिंद्रा नहीं लगता है कि कोई भी कमी करने वाली है फीचर्स के मामले में इन द न्यू XUV 500। तो दोस्तों ये तो था न्यू जनरेशन XUV 500 के बारे में एक छोटा सा वीडियो, उसके डिटेल्स, इंजन स्पेसिफिकेशन और फीचर्स के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो एट लास्ट थैंक यू फॉर वॉचिंग, ड्राइव सेफ एंड अंटिल नेक्स्ट वीडियो, गुड बाय।